सुबह की ठंडी हवा में शहर के एक कोने में एक माँ बिल्ली अपने 3 छोटे बच्चों को सीने से लगाकर सुलाती है। उसकी आंखों में थकान है पर हौसला जिंदा है। वो धीरे से उठती है और गाड़ी के कोने में झाड़ू लगाने लगती है। कभी कचरा उठाती है, कभी गंदी नाली साफ करती है। लोग उस देखकर गुस्सा करते हैं, कोई दानता है, कोई भगा देता है, पर वो चुपचाप काम करती रहती है क्योंकि घर पर भूखे बच्चे उसका इंतजार कर रहे होते हैं। शाम को वो बचा हुआ खाना इकट्ठा करती है और उसे संभाल कर ले जाती है। दूर से एक कुत्ता ये सब देखता रहता है, बिना बोले, बिना जज किए। बिल्ली अपनी झुग्गी के पास पहुंचकर पहले अपने बच्चों को खाना खिलाती है। बच्चे खुश हो जाते हैं पर माँ खुद कुछ नहीं खाती। उसकी सांस भरी हो जाती है, बड़ान कमजोर पड़ता है। तब पता चलता है कि यूज कैंसर है। अगले दिन वो लड़खड़ाती हुई एक डॉक्टर के पास जाती है। वो डॉक्टर वही कुत्ता होता है जो चुपचाप सब देख रहा था। वो उसका इलाज करवाता है, दिन रात मेहनत करता है। कुछ वक्त बाद माँ बिल्ली फिर से ठीक हो जाती है। वो अपने बच्चों के साथ धूप में बैठकर मुस्कुराती है क्योंकि माँ की